हेलो एवरीवन। मेरे पहले वीडियो में हमने ऐसी भी सिंपल ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस सीखी थी जिससे हम हमारे लंग्स की कैपेसिटी को बढ़ा सकते हैं। तो आज हम ऐसी कुछ और ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस सीखेंगे जो कि कोविड इन्फेक्शन की रिकवरी फेज में बहुत ही इम्पोर्टेंट है। हफिंग एक्सरसाइज। इस एक्सरसाइज में हमें नाक से गहरी सांस अंदर लेनी है और मुंह खोल के जोर से सांस बाहर निकालनी है, जैसे ये एक्सरसाइज सिर्फ 3 से 4 बार करनी है और सारी ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस को खत्म करके ये एक्सरसाइज एंड में हमें करनी है ताकि हम आसानी से कफ को बाहर निकाल सकें। ये सारी एक्सरसाइजेस स्टार्ट करने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह जरूर लें।